फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक रेसिपी लाई हूँ जो आपकी सर्दी खांसी जुकाम जो है उसको दूर करने में बहुत हेल्प करेगा और बहुत इजीली तरीके से बन जाता है ये नुस्खा। और आप चाहें तो इसको घर में बहुत इजीली तरीके से बना सकते हैं और बहुत जल्दी बन जाता है और सारी चीज़ें घर में अवेलेबल होती है। आपको कितनी भी खांसी हो, जुकाम हो, सर्दी हो, आपके गले में खराश हो, सूखी खांसी हो, कैसी भी खांसी हो, आपको इसको खाते आपको बहुत रिलीफ फील होगा। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। चलिए पहले मैं आपको इसके यहाँ पर रेसिपी दिखा देती हूँ कैसे आपको इसको बनाना है। फ्रेंड चलिए हम शुरू करते हैं। यहाँ पर एक मैंने पैन ले लिया है और गैस को मैंने ऑन कर दिया है यहाँ पे। और इसमें हमें लेना है यहाँ पर आपको थोड़ा सा घी हम यहाँ पर ले लेंगे आधी चम्मच से भी मैंने थोड़ा सा ही घी लिया। अगर आप घी अवॉइड करते हैं तो आप इसकी जगह थोड़ा सा पानी भी इसमें डाल सकते हैं। तो इसमें ये डालने के बाद ये देखिए, ये मैंने जिंजर को कस लिया था, कद्दूकस जो होता है उसमें, उसके बारीक बारीक टुकड़े कर लिए थे। तो हम इसमें इसको ऐड कर देंगे। गैस को हम यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे कर लेते हैं क्योंकि थोड़ा इधर उधर छिलकता है। इसको हम यहाँ पर डाल लेंगे इसमें, और इसमें हम अब हल्का सा पानी ऐड कर लेंगे। घी डाला है हमने और इसमें हमने अदरक डाला है। अदरक आप जानते हैं कि खांसी और जुकाम में कितना बेहतर होता है। अदरक में कुछ ऐसे गुण होते हैं एंटीबैक्टीरियल जो हमारे खांसी जुकाम को बहुत रिलीफ देने में हेल्प करते हैं। तो हमने ये डाल दिया है। उसके बाद हम इसमें गुड़ लेंगे। गुड़ आप चाहें तो घर का भी ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप शॉप से भी ले सकते हैं। ये मैं अपने लिए 1-2 दिन के लिए बना रही हूँ, तो ये थोड़ा सा ही मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, थोड़ी सी क्वांटिटी में। मान लीजिए आधी स्पून अदरक, आधी स्पून घी, आधी स्पून गुड़ जो होता है, जैसे चीनी होती है, चीनी से आपको बहुत हार्म होने की चांसेस रहते हैं, मगर गुड़ से ऐसा कुछ नहीं होता। तो इसमें हम डालेंगे 1 चुटकी भर अजवाइन जो होती है वो हमारे गले और नाक में को ठीक करने में बहुत हेल्प करती है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें जरा सी हल्दी, चुटकी भर हल्दी डालनी है। एक हल्दी में जो होते हैं एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो हमारे खांसी जुकाम को रिलीफ देने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो इसको अब हमें अच्छे से पका लेना है। और ये नुस्खा फ्रेंड्स बहुत बढ़िया है आपके जुकाम खांसी को ठीक करने में, जो ये बहुत हेल्प करेगा, इंस्टेंट रिलीफ देगा। और आपको इसको कैसे खाना है, आपको इसको सुबह शाम खाना है। सुबह को खाना खाने के बाद इसको थोड़ा सा अपने मुंह में चबाइए और रात को भी आपको इसको चबाना है। बस अब ये हमारा बनकर रेडी हो गया लगभग। अब हम इसको एक बाउल में कर लेंगे और ये हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए, इसको मैंने ये बाउल में कर लिया है और ये हमारी रेसिपी बनकर रेडी हो गई है। और आपको इसको मैं यहाँ पे खा के बता रही हूँ, इसका जो टेस्ट है वो बहुत एकदम बहुत यम्मी है, बहुत अच्छा है। और आपको खाने में ये बिल्कुल बेकार नहीं लगेगा। हम बच्चे थोड़े नखरे करते हैं मगर उनके लिए भी ये बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें गुड़ ऐड है, तो वो इजीली इसको खा पाएंगे। बच्चे भी इसको खा सकते हैं, बड़े भी इसको खा सकते हैं। बस सुबह आप इसको खा लीजिए थोड़ी सी क्वांटिटी में, इस तरीके से। इसको खाना नहीं है, आपको चबाना है, अच्छे से इसको चबा लीजिए। और शाम को भी आपको खाना खाने के बाद इसको चबा लीजिए, तो आपके गले की जो खराश है, खांसी जुकाम है, उसमें आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। तो इसको आप ले सकते हैं। आप इसमें जानते हैं कि अजवाइन और ये सब जो चीज़ें हल्दी वगैरह पड़ी हुई हैं, ये सब ऐसी चीज़ें जो एंटीसेप्टिक एंटीबैक्टीरियल इनमें गुण होते हैं, गुड़ वगैरह जो हमें रिलीफ दिलाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। आप चाहे तो इसमें काली मिर्च और इलायची भी मिला सकते हैं फ्लेवर के लिए, मगर वो मैंने यहाँ पर ऐड नहीं किया है। तो फ्रेंड्स इसको आप यूज़ कीजिएगा, ये बहुत बढ़िया रेसिपी है। तो फ्रेंड्स ये था मेरा वीडियो। आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। थैंक यू सो मच।